और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। और मम्मा की आवाज़ बिल्कुल भी नहीं आ रही। हमें पता भी नहीं है मम्मा की आवाज़ वैसे भी कैसी है, हमें पता भी नहीं चल रहा है तो मम्मा कैसी है। और मम्मा जो भी बोली हमें पता नहीं चल रहा है कि अब क्या बोल रही है मम्मा। थोड़ा थोड़ा मैं ब्लॉग बनाती रहूँगी और अभी शॉर्ट भी बनाती रहूँगी थोड़ा थोड़ा। और अभी मैं जा रही हूँ साड़ी बनने और अभी मैंने मोजे भी पहने हुए हैं। और अब मिलते थोड़ी देर के बाद। बाय बाय।